हेलो दोस्तों, डॉग्स जंक्शन में आप लोगों का स्वागत है। आज मैं आप लोगों को लेके आया हूँ वो है डोबरमैन के काफ़ी अच्छी क्वालिटी के पपीज़ अवेलेबल है। ये जो आप देख रहे हो ये उनका फादर है। फादर की क्वालिटी आप देख सकते हो, काफ़ी अच्छी क्वालिटी में फादर है। फादर एक ईयर क्रॉप्ड है और टेल डॉग्ड है और हैवी हेड का फादर है। मतलब बच्चों की क्वालिटी आगे जाके ऐसे बनेगी। ये अच्छी क्वालिटी में जो मेरे भाई डोबरमैन लेना चाहते हैं, पहले वो मेल लेना चाहते हैं गार्डिंग पर्पज से या फीमेल लेना चाहते हैं, वो ले सकते हैं। मदर की भी क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। मैं आगे चल के आपको मदर भी दिखा दूंगा, तो आप मदर भी देख के अंदाज़ा ला सकते हो बच्चे आगे जाके कैसे होंगे। ये बच्चों के साथ मदर है। बच्चे पहले छोटे थे, ये उस टाइम की फ़ोटो है। ये अभी बच्चे बड़े हो चुके हैं, 29 डेज़ की आज कंप्लीट हो गए हैं, कल 30 डेज़ के हो जाएंगे। आप देख सकते हो मदर के साथ बच्चों को। मदर की भी क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, तो उस हिसाब से आप अंदाज़ा लगा सकते हो। और ये जो पपीज़ हैं ये मेन अवेलेबल है अम्बाला में। इनके डिलीवरी ऑल ओवर इंडिया पॉसिबल है, तो उसकी भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। बाकी कई मेरे भाई डोबरमैन लेने से पहले ये सोचते हैं कि भाई हम डोबरमैन को अपार्टमेंट में रख सकते हैं। भाई आप अपार्टमेंट में रख सकते हो, लेकिन डोबरमैन में एक इशू होता है। इशू कह लो या इनकी कुछ भी कह लो, क्योंकि गार्ड डॉग है ना, तो ये थोड़ी बार्किंग ज़्यादा करते हैं आपको प्रोटेक्ट करने के लिए। ये आपको चौकन्ना करने के लिए, मतलब हर छोटे से छोटे शोर पे ये बार्क करके बताएंगे आपको कि वहाँ पे शोर हुआ है। बार्क करके आपको अलर्ट कर देंगे पहले ही। और ये रोड पे जो बच्चे जा रहे होंगे उन पे भी बार्क कर सकते हैं। और डोबरमैन थोड़े से अगर आप सोशलाइज करोगे तो ज़्यादा बेटर रहता है, वरना ये आगे जाके अग्रेसिव भी हो सकते हैं। ये कुछ चीज़ें थी जो आप लोगों को जाननी ज़रूरी है। अगर आप अपार्टमेंट में डोबरमैन को रखते हो तो इसकी एक्सरसाइज का खास ध्यान रखो। अगर आप डोबरमैन की फुल एक्सरसाइज नहीं करा सकते तो डोबरमैन को मत रखना अपार्टमेंट में, क्योंकि डोबरमैन लार्ज साइज, मीडियम टू लार्ज साइज की ब्रीड हो जाती है आराम से। मोस्टली लार्ज साइज में जाते हैं, मीडियम में काफ़ी कम डॉग रह पाते हैं। तो ये उस हिसाब की डॉग ब्रीड है भाइयों। स्पेस की दिक्कत होती है और ये एथलेटिक डॉग ब्रीड है, तो उस हिसाब से अगर आप इस एक्सरसाइज करा दे तो 2 टाइम तो काफ़ी ज़्यादा बेस्ट रहेगा। और हाईली इंटेलिजेंट डॉग ब्रीड में से एक है। बहुत अच्छे गार्ड लोग होते हैं। अगर आप गार्डिंग के लिए लेना चाह रहे हो, आपका फार्म हाउस है या कुछ ऐसी चीज़ है जिसे आप गार्ड कराना चाहते हो, जैसे बड़ा सा घर होता है बंदों का, उसके लिए ले लेते हैं। घर में गार्डिंग के लिए ले लेते हैं, नॉर्मल वॉच डॉग के तौर पे ले लेते हैं, तो उन लोगों के लिए बेस्ट है। और फैमिली कंपेनियन के तौर पे भी लोग लेते हैं, उनके लिए ही बेस्ट है। बड़े लोगों के साथ भी इनका नेचर काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है और हाईली इंटेलिजेंट डॉग ब्रीड है, तो ट्रेनिंग में भी आपको काफ़ी कम एफर्ट डालने पड़ते हैं। और ये बहुत जल्दी ट्रेनिंग से सीख भी लेते हैं कि आप इन्हें क्या चीज़ सिखाना चाह रहे हो। तो ये चीज़ें आप लोग जान सकते हो डोबरमैन के बारे में लेने से पहले। अगर आप लोगों को लगता है कि ये पॉइंट आप लोगों के लिए सही है डोबरमैन लेने के लिए, तो आप डोबरमैन ले सकते हो। बाकी मदर में और बच्चों में कहीं पे भी वाइट स्पॉट नहीं है, प्योर ब्लैक टैन पपीज़ हैं। और मदर फादर आपको दिखाई चुका हूँ। बच्चे के डिलीवरी ऑल ओवर इंडिया पॉसिबल है। फीमेल का प्राइस है 8000 रुपीज़, मेल का प्राइस है 12,000 रुपीज़। बच्चों की आप क्वालिटी देख सकते हो, ये अभी की बच्चे की क्वालिटी है, जिससे कि आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि बच्चे आगे चल के और कैसे दिखेंगे। तो ये देख सकते हो। बाकी अगर आप लोग ऐसी वीडियो देखने में इंटरेस्टेड हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, जिससे कि आप हमारी कोई भी वीडियो को मिस ना करो। और भाइयों एक चीज़ और है कि आप लोग मेरे को ये कमेंट में बताओ कि आपको डॉग वर्सेस डॉग की जो वीडियो होती है वो कैसी देखनी पसंद है। मेरा मतलब कि जो मैं अभी स्टार के हिसाब से दिखा रहा हूँ कि ये 5 स्टार में से आउट ऑफ कितने स्टार ये डॉग ब्रीड को मिल रहे हैं, वैसी वाली चाहिए आपको, या फिर जो पहले मैं बनाता था कि पूरा उसके बारे में मैं खुद आपको ब्रीफ में बताता था कि ये डॉग ब्रीड में ये इश्यूज़ हैं, ये अच्छी बातें हैं, ये आपके लिए सूटेबल है, वैसी चाहिए तो वो चीज़ बताओ कमेंट में। और एक चीज़ और मैं सोच रहा हूँ कि आप लोगों के लिए लेके आऊँ, वो है कि डॉग रिलेटेड प्रॉब्लम्स जितने हो सकते हैं कि क्या क्या प्रॉब्लम देखने को मिल सकते हैं आपको एक पर्टिकुलर डॉग ब्रीड में, हेल्थ इशू बेसिकली, और भी कई सारी चीज़ों के ऊपर। तो आप लोग कमेंट में बताओ कि आप लोग वैसी वीडियो देखने में इंटरेस्टेड हो या नहीं हो। अगर आप लोग इंटरेस्टेड हो तो ज़रूर से वो वीडियो आएंगी। अगर आपको इस डॉग ब्रीड के भी अलावा, मतलब डोबरमैन के अलावा भी अगर आपको कोई और डॉग ब्रीड चाहिए, रॉटवाइलर चाहिए, तो आप कॉन्टैक्ट कर सकते हो। अमेरिकन बुली के पपीज़ भी हैं, रॉटवाइलर फीमेल के पपी हैं मेरे पास, सारी फीमेल हैं, अभी 3 फीमेल हैं, तो देख लो। अगर जिसे भी लेना है वो कॉन्टैक्ट कर सकता है। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो बहुत जल्द। जय हिंद दोस्तों।